कलर है, एक गुलाल है, गुलाल। इसमें आप 50 ग्राम, 100 ग्राम, 10 ग्राम, 20 ग्राम, 500 ग्राम, 25 कुछ भी पैक कर सकते हो। और ऑटोमेटिक इसकी सबसे बड़ी खूबी है कि ऑटोमेटिक पाउच निकाल देती है, जितने भी डालना चाहो उतने पाउच कर दो। पाउच की फिनिशिंग हो कितनी लाजवाब है, क्या बात है, अति सुंदर, बहुत प्यारा है। बाकी चीज़ें टाइमिंग आ जाती है, नहीं निकाला आप दिखा दो सही से।